بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میرا نام راجہ محمد عادل ہے۔ آج میں آپ کو مائیکروسافٹ ایکسل 2007 کے اندر ٹیلیفون بل کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا۔ پروگرام اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے، یہ میرا ہوم ٹو چینل ہے، آپ نے اس کو سبسکرائب بھی کرنا ہے اور لائک بھی کرنا ہے اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے۔ یہ میرا ہوم ٹو چینل ہے، آپ اس کو سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ چلتے ہیں ہم پروگرام کی طرف۔ تو ہم یہاں پہ سب سے پہلے مائیکروسافٹ ایکسل کو ہم آن کریں گے۔ ہم ٹھیک ہے، اس کو ہم تھوڑا سا زوم کر لیتے ہیں تاکہ ہمارے کو آسانی سے جو چیزیں دیکھنی ہیں وہ آسانی سے ہمارے کو دکھ سکے۔ ٹھیک ہے، تو اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہاں پر ہم ادھر آ جاتے ہیں، یہاں پہ آ گئے۔ ٹھیک ہے، ہم نے یہاں پہ کیا کیا، یہاں سے ہم نے لکھ دیا یہاں پر یہاں پر ہم ٹیلی فون۔ ٹھیک ہے، فون۔ ٹھیک ہے، یعنی ٹیلی فون اسپیس یہاں پہ BILL بل۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ LEDER ریڈر۔ ٹھیک ہے، سوری، یہاں سے ہم F2 کیا اور یہاں پہ جی۔ ٹھیک ہے، صحیح ہے، اب ادھر آ گئے ہم۔ ٹھیک ہے، ہم نے کیا کیا کہ یہاں پہ یہ چوتھے والے رو کے اندر ہے، اس کو ہم تھوڑا سا بڑا کر لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کو ہم تھوڑا سا بڑا کر لیتے ہیں اور زیادہ بڑا ہو گیا۔ ٹھیک ہے، ہم اس کو یہاں سے تھوڑا سا مرج بھی کر لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہاں سے کم مرج بھی کر دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب تھوڑا سا اور بڑا کر لیتے ہیں پہلے۔ اب کیا کرتے ہیں، یہاں پہ ہم آ گئے، یہاں سے ہم نے لکھا ہے یہاں پر DUEDATE۔ ٹھیک ہے، آپ نے اس کو مرج نہیں کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ نے یہاں پہ CENT۔ ٹھیک ہے، TRL سینٹر ایکس۔ ٹھیک ہے، EXCIESEX DUTY۔ ٹھیک ہے، ہم یہاں سے F2 کر لیتے ہیں، ہم اس کو بڑا کرنا ہے، ہم نے اس کو بڑا کر دیا۔ ٹھیک ہے، یعنی DUTY یعنی۔ ٹھیک ہے، آپ نے اس کو انٹر کر دیا۔ پھر اس کے بعد آپ نے لائن، ٹھیک ہے، LINE یہاں پر آپ نے LINE لائن۔ ٹھیک ہے، RATE ریڈ، یہاں پر آپ نے CHANGE۔ ٹھیک ہے، یعنی آپ نے یہاں پہ CHARGES ٹھیک ہے، RGES چارجز۔ ٹھیک ہے، آپ نے یہ لکھ دیا۔ اب اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، چارجز لکھنے کے بعد آپ نے انٹر کیا، انٹر کرنے کے بعد یہاں پر LOCAL لوکل کال، سوری، یہاں پر LOCAL لوکل کال، یہاں پہ CALL کال۔ ٹھیک ہے، ریٹ۔ ٹھیک ہے، آپ نے RATE ریٹ لکھ دیا، لوکل کال ریٹ۔ ٹھیک ہے، آپ نے F2 کر کے اس کو یہاں سے آپ نے سیٹ کر دینا ہے۔ صحیح ہے، آپ نے اس کو انٹر کر دیا، یہ آپ نے لکھ دیا۔ صحیح ہے، اب یہاں پر آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو ہم نے تھوڑا سا چھوٹا کریں گے، چونکہ کیا ہے کہ یہاں پر CL نمبر۔ ٹھیک ہے، اسی کے یعنی جو ہمارا کالم 1 ہے اس کے اندر ہے CL نمبر، تو یہاں پر ہم CL نمبر ڈالیں گے۔ ٹھیک ہے، اور اس کو ہم یہ نیم ہے، نیم کے لیے ہم اس کو تھوڑا سا بڑا کریں گے، چونکہ یہاں پہ دیکھ لیں، یہاں پر ہم نے S.NO CL نمبر لکھا ہم نے۔ ٹھیک ہے، یہاں پر CL نمبر لکھا ہم نے۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ ہم نیم لکھ دیتے ہیں، NAME نیم۔ ٹھیک ہے، صحیح ہے، اور یہاں پر ہم ٹیلیفون نمبر لکھ دیتے ہیں، یعنی جو بھی آپ نے لکھنا ہے، جو بھی آپ نے نمبر لکھنا ہے وہ آپ نمبر لکھ سکتے ہو یہاں پر۔ یہاں پہ
फोन स्पेस एन ओ नंबर, फोन नंबर हमने लिख दिया। ठीक है, अब आपने क्या किया कि इधर आ गए, इधर आने के बाद यहां पर हमने पी आर ई, ठीक है, पी मीटर, ठीक है, यहां पे स्पेस देके, ठीक है, एम ए टी या मीटर रीडिंग, ठीक है, आर ई ए डी आई एन जी रीडिंग, ठीक है, मीटर रीडिंग लिख दिया आपने। अब क्या है कि इसको हमने क्या करना है कि इसको हमने वेब टेक्स करेंगे। वेब टेक्स करने का मतलब ये है कि ये टूट जाएगा, जैसे हम इंटर मारते हैं तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर टेबल के अंदर क्या होता है कि एक ऊपर लग जाएगा फिर उसके बाद नीचे आ गया, ये आपको दिखा भी रहा है नीचे लिखा हुआ माइक्रोसॉफ्ट, आपने इसको यहाँ पे क्लिक कर दिया, ये देखे ये हमारे पास इस तरह से हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने अच्छा इसका मतलब यानी ठीक है, आपने अभी इसके बाद यहाँ पर आपने लिख दिया यहाँ पे पी आर ई एस ई एन टी पर्सन मीटर, ठीक है, एम ई, ठीक है, आपने एम ई एम ई एम ई ए एम ई टी ई आर, ठीक है, मीटर, ठीक है, यहां पर रीडिंग आर ई ए डी आई एन जी मीटर रीडिंग, ठीक है, आपने मीटर रीडिंग लिख दिया यहाँ पर, ठीक है, आपने मीटर रीडिंग लिख दिया यहाँ पर। मेरे से थोड़ी सी गलती हो गई है, मैं इसको यहां से सेट कर देता हूं, ठीक है, यहां से ये आएगा, ठीक है, आपने इसको सेट कर दिया, यहाँ पे आ गए। अब यहाँ पर मीटर रीडिंग भी हो गया, यहाँ पे नेट लोकल कॉल, ठीक है, अब यहाँ पे एन ई टी नेट स्पेस लोकल कॉल, ठीक है, एल ओ सी एल लोकल कॉल, ठीक है, यहाँ पे सी ए डबल एल एस कॉल, ठीक है, आपने इसको एंटर किया, इसको भी आप, ठीक है, वेब टेक्स्ट कर। अब ठीक है, अब मैंने जैसे ये अभी मैंने इनको तो कर दिया सेटिंग, मैंने इसको क्या करते हैं कि हम इसको भी ऐसे सिलेक्ट करके हम यहां से, ठीक है, हम इसको सेंटर कर लेते हैं। अभी पहले हम इसके काम करते हैं, यानी चलो फिर हम पूरा मुकम्मल लिख लें, फिर इससे बाद हम इनके नीचे वाले हिस्से का काम करते हैं। फिर इसके बाद जो है हमारे पास लोकल कॉल चार्जेस है, ठीक है, आपने यहाँ पर लोकल कॉल चार्जेस लिखना है, यहाँ पे लिख दिया हमने एल ओ सी ए एल लोकल कॉल सी ए डबल एल कॉल, ठीक है, यहाँ पर सी एच ए आर आर जी ई एस चार्जेस, ठीक है, इंटर किया, देखें ये खुद ही और खुद हो गया वेब टेक्स्ट, क्योंकि एक बार करा तो उसके बाद दोबारा करने की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। फिर यहाँ पे आ गए, हमने लिख दिया यहाँ पे एस एस पी ई सी आई ए एल स्पेशल, ठीक है, यहाँ पर आपने एफ ए सी आई एल आई टी वाई फैमिली चार्जेस, ठीक है, सी एच ए आर, ठीक है, जी ई एस चार्जेस, ठीक है, ये भी देखे खुद ब खुद ही हो गया। यहाँ पर इधर आए डी एस टी एल डी एस एल स्पेल, यहाँ पे सी एच ए आर जी ई एस चार्जेस, ठीक है, ये भी हो गया, ठीक है। फिर इधर आ गए हम, यहाँ पे हमने लिख दिया भाई टी टी आर यू एन के, ठीक है, स्पेस कॉल, यहाँ पे सी ए डबल एल कॉल चार्जेस, यहाँ पे सी एच ए आर जी ई एस चार्जेस, ठीक है, इधर यहां से टी ओ टी एल टोटल, सॉरी इसको हमने यहां से मिटाया, एंटर किया, ठीक है, अब यहां पे आए टी ओ टी एल टोटल, ठीक है, स्पेस दिया यहां पे सी एच ए आर जी ई एस चार्जेस, ठीक है, आपने इस तरह से यहां पर लिखकर आपने इसको एंटर कर दिया, ठीक है। अब इससे बाद यहाँ पे आ गए हम, यहाँ पे हमने लिख दिया भाई, ठीक है, यहाँ पर सी सी ई एन टी
आर एल रेंटल एच ई एक्स आई ई ई एक्स सी सॉरी ई एक्स सी ई एक्स सी आई टी एस ई एक्स सी ड्यू डी यू ई डी यू टी वाई ड्यू। ठीक है, आपने इसको भी तो हमारा आगे चले गए। अब उधर यहाँ पर लिख देते भाई टी ओ टी एल टोटल। ठीक है, यहाँ पे हम ब्रैकेट लगाकर यहाँ पे सी यू यू डबल आर ई एन टी कौन। ठीक है, आपने इसको भी ब्रैकेट लगा बंद करके ब्रैकेट बंद करके आपने इसको यहाँ से इंटर कर दिया। ठीक है, अब क्या करना है, अब इधर आ जाता हूं। अब यहां पर भी आपने ये लिख दिया ए डबल आर ई ए आर एस। ठीक है, ई ए आर एस। ठीक है, एरिया आपने ये लिख दिया। अब यहां पर है जो लिखा हुआ है वो है टी ओ टी एल टोटल, यहां पे बी आई डबल एल बिल। ठीक है, अच्छा जो वेबटेक्स होने वाले होंगे वो वेबटेक्स होंगे और जो वेबटेक्स नहीं होने वाले वो वेबटेक्स नहीं होंगे। ठीक है, अब क्या करना है, अब यहां पर है हमारे पास टोटल बिल यहां हो गया है। अब यहां पर जो है हम बिल पेड यहां पर बी आई डबल एल बिल स्पेस दिया, यहां पर लिख देते हम टी ए वाई पेड ऑन। ठीक है, ओ एन ऑन। ठीक है, अब ये हमने लिख दिया। अब इसके बाद लिखा हुआ यहां पे हमने इसको टेप मारा, ये भी सेटिंग में आ गया। ठीक है, अब इसको भी हम लिख देते हैं यहां पे पी ए वाई ई डी पेड। ठीक है, बिल यहां पे बी आई डबल एन बिल। ठीक है, यहां पे डी यू ई ड्यू डेट। ठीक है, अब ये मैंने यहां पे नाम लिख दिए। ठीक है, अब क्या करते हैं, अब इसको हम क्या करते हैं पूरे को सिलेक्ट करते हैं, इसकी सेटिंग कर लेते हैं पहले। ये हमने ऐसे किया सिलेक्ट, ये एक बार क्लिक हटाया, फिर दोबारा क्लिक किया ताकि हमारे ये जो है सेंटर में आ जाए, चूंकि ये ठीक है सेंटर में आ गए। ठीक है, अब क्या करना है, अब आपने ये करना है कि इसको हमने सिलेक्ट किया हुआ, यहां से हम बॉर्डर दे देते हैं। ठीक है, यहां से हम बॉर्डर दे देते हैं, ये बॉर्डर हमने दे दिया। अब यहां से हम 10 बॉर्डर, ठीक है, 1 2 3 ग्यारह से लेके 20 तक ले जाओ सिलेक्टिंग में। ठीक है, 11 से लेके 20 तक में हमने ले लिया। अब ये हमने यहां से ये पूरा सिलेक्ट करके ऑल बॉर्डर लगा दिया। ठीक है, ये हमने यहां से ऑल बॉर्डर लगा दिया। अब यहां पर आ गए, यहां पे लिखा हमने 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, यानी 10 बंदे हैं। ठीक है, जो भी नाम लिखना है आपने वो नाम लिख दो यहां पे, जैसे अली लिख दिया अली। ठीक है, इरफान एस एच ए एच आई जी शायद। ठीक है, एफ ए आर एच एन फरहान असद। ठीक है, आसिफ। ठीक है, थोड़ा मजा आमिर इमरान डब्ल्यू ए एस आई एम वसीम और एन ओ एम ए एन सॉरी, यहां पे हम लिख देते हैं एफ ए आई जेड एन फैजान। ठीक है, अब यहां पे आपने जो भी एक्स वाई जेड नंबर वो आपने लिखना है वो लिख सकते हो आप 1 2 3 4 5। ठीक है, 6 नंबर यहां पे 1 2 3 4 5 6 जो भी आपने नंबर लिखने 6 नंबर लिख दें आप। ठीक है, यहां पे आप जो भी नंबर लिखना चाहें वो 6 नंबर लिख सकते हैं। ये हमने 1 2 3 4 3 4 5 6 यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 1
दो तीन चार, छह हो गए, ठीक है। दो चार छह, दो चार छह, ठीक है। यानी आपने जो भी नंबर देना है वो आज से, ठीक है, चार छह तीन, ठीक है। यहां पे भी यहां पर भी मैं कुछ नंबर दे देता हूं, ठीक है। अब इधर आ गए प्रीवियस मीटर, जो तुम्हारा पुराना मीटर रीडिंग है वो आपने देना है। जहां पर मैं अभी दे देता हूं, यहां पे जैसे मैंने नंबर दे दिया 3317, ठीक है। कुछ दे देता हूं नंबर यहां पे 2200, ठीक है। एक मिनट, सॉरी, यहां पे आ गए। अब मैं यहां पर दे देता हूं जैसे 3317, ठीक है। 2217 यानी 2200, ठीक है। और यहां पर 6500 यानी 4500, यहां पे हमने लिख दिया 3220, ठीक है। 15 भी यानी 22, यानी जो भी आपने नंबर है वो आपने यहाँ पे अपनी आपका जो पुराना जो मीटर रीडिंग है उससे हिसाब से, जो पीछे वाला जो मीटर रीडिंग है वो आपने रीडिंग यहाँ पे देनी है, ठीक है। जो मैंने उसके हिसाब से रीडिंग दे रहा हूँ 15, और यहाँ पर 24, यानी जो भी आपने देनी है वो आप यहाँ पे दे सकते हो 24, और यहाँ पे 10, ठीक है। यहाँ पे हमने 1200 दे दिए। अब यही हमने रीडिंग जो है आगे वाले में देनी है, जो भाई अभी जो हमारी रीडिंग आई है जिससे हमारा बिल आएगा वो कितनी आई। अब मैं यहाँ पे आया, यहाँ पे 3380, ठीक है, नहीं 2250, यानी जो भी आपने नंबर यहाँ पे ट्रैप करना है वो आप यहाँ पे यानी ट्रैप कर सकते हो, सही है। यहाँ पर आपने 4700 नहीं 20, सॉरी 20, ठीक है। अब यहाँ पे आ गए, यहाँ पे 3340 यानी 1640, ठीक है। और यहाँ पर 8520, ठीक है। और यहाँ पर हमने लिख दिया 1560, यानी इस तरीके से जो भी आपने नंबर लिखने हैं वो आपने नंबर यहाँ पर टाइप कर लेने, ठीक है। 1305। अब क्या है कि हमारे को इसका फार्मूला लगाना है यहाँ पर। अब फार्मूला क्या है, आपने यहाँ पर फार्मूला क्या लगाना है, आपने बराबर की निशानी लगाई। बराबर की निशानी लगाकर आपने इसको यहां से पहले आपने जो परसेंट, ठीक है, ये वाला मीटर रीडिंग को आपने क्लिक करना है, फिर इसके साथ माइनस करना है आपने ये प्रीव्यू मीटर रीडिंग को, ठीक है। आपने इसको माइनस करना है, फिर इसके बाद यहां से एंटर करना है, ये देखें आपका जवाब आपके सामने आ जाएगा। फिर आपने यहां से ब्लैक कलर के प्लस से दोबारा आपको बता देता हूं, इक्वल टू ये रकम माइनस हो इस रकम से, ठीक है। अब इससे आपने माइनस करके आपने एंटर कर देना, ये आपके पास रिकॉर्ड आ जाएगा। आप इसकी आप कॉपी कर ले, ठीक है, ये मैंने कॉपी कर ली। अब इसकी बारी, मगर हमने बोला कि यार हमने ऊपर जो है वो हमने नहीं लिखे हुए, यहां पर हमने डेट वेट नहीं लिखी, तो हम यहां पे डेट लिख देते हैं जैसे 12/, ठीक है। कोई से भी संख्या बना सकते हो आप किसी भी चीज की, ठीक है। मैं मिसाल के तौर पर 2011 का बना देता हूं, आपकी मर्जी है। 2020 का बनाना चाहें 2020 का बना दें, 2000 का बनाना चाहें, जो आपकी मर्जी है। यानी 20% इसकी चार्जेस होती है, ठीक है। 199 इसका रेट है, लाइन रेट चार्जेस, ठीक
सॉरी ये डबल डबल लिख दिया मैंने, इसको हम राइट क्लिक करके डिलीट कर देते हैं रो को, ठीक है। और यहां पर 1.5 इसका टेलीफोन बिल है। अब यहां आ गए, अब यहां पर क्या करना है, हमने बराबर की निशानी लोकल कार चार्जेस के अंदर आपने यहां पे आके बराबर की निशानी लगाई। बराबर की निशानी लगाने के बाद आपने क्या करना है, ठीक है, आपने ये करना है कि सबसे पहले आपने यहां पे नेट लोकल कॉल को क्लिक करना है। फिर उसको बाद आपने यहां पर शिफ्ट के साथ 8 नंबर दबाया, आपने मल्टीप्लाई की निशानी लगानी है आपने। फिर मल्टीप्लाई की निशानी लगाकर आपने ये यहां पर लोकल कॉल रेट को आपने क्लिक कर देना है। लोकल कॉल रेट को आपने जैसे ही क्लिक करके आपने एंटर कर देना है। एंटर करेंगे तो आपके पास जवाब आ जाएगा, ठीक है। यानी लोकल कॉल रेट को आपने लाजमी क्लिक करना है। और माने तो आप इसके अंदर क्या करेंगे, यहां पर डॉलर लगाएंगे। अगर डॉलर नहीं लगाएंगे तो फार्मूला गलत हो जाएगा, जवाब गलत आएगा। तो यहां पे हमने डॉलर लाजमी लगाना है, ठीक है। आपने लाजमी लगाना है डॉलर। डॉलर लगाने के बाद आपने इसको एंटर कर देंगे। तो डॉलर लगाने से क्या होता है कि जैसे मैं ये कॉपी करूंगा तो क्या होता है, वो फार्मूला वहीं का वहीं रुका हुआ रहता है। देखें यहाँ पे जो सिलेक्टिंग है हरे कलर की, वो वहीं की वहीं है। अगर डॉलर नहीं लगाएंगे तो ये रुकेगा नहीं, ठीक है। अब इसकी मैंने कॉपी कर ली, ठीक है। अब यहां पर जो है ये अपने हैंड आवर है, क्योंकि कोई पैकेज करवाते हैं कोई पैकेज नहीं करवाते हैं, तो वो किस हिसाब के हैं, तो यहाँ पर अपने अपने हर किसी के अपने हिसाब से। जैसे 50 है, यहाँ पे ये बंदा नहीं करवा रहा, यहाँ पर फिर 50 लिख देता हूं मैं। फिर यहाँ पर ये बंदा नहीं करवा, हम इसको नहीं दे रहे, ठीक है। फिर ये हम यहाँ पर 500 लिख देते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे हम 100 लिख देते हैं, यानी हर किस्म के तरीके का है। 50 से लेके 100, 500, जो भी आपने कराना है पैकेज उसके हिसाब से, ठीक है। चार्जेस है वो लगती है, ठीक है, ये चार्जेस लगती है उनके हिसाब से। हम यहाँ पर ये 0 और यहाँ पर भी 50 लिख देता हूँ मैं, ठीक है। अब DSL, अब DSL के अपने चार्जेस होते हैं, ठीक है। अब जैसे एक बंदे ने 800 का कराया, दूसरे ने भी 800 का कराया, तीसरे ने 1200 का करा दिया, ठीक है। चौथे ने भी हमारे पास 2000 रुपए का करा दिया उसने, यानी उसको ज्यादा जरूरत होगी तो ज्यादा करा देगा, कम की जरूरत होगी कम करा देगा। यानी जो भी पैकेज कराने हैं वो उसके हिसाब से पैकेज हो रहे हैं, ठीक है। तो आपने इस तरीके से, यानी आपने जो भी रकम लिखनी है वो आप लिख सकते हो, ठीक है। अब यहां पे आपने इस तरह से रकम लिख दी, सही है। अब क्या करना है, अब ये इसके भी पैकेज है तो यहां पर भी हम अपने हैंड ओवर से कुछ रकम लिखेंगे, ठीक है। जैसे ये 150 लिख दिया, यहां पर 130, यहां पर 0, ठीक है। फिर यहां पर 120 रुपए, ठीक है। फिर यहां पर 0, यहां पर 45 लिख देते हैं, ठीक है। यहां पर हम फिर 0, ठीक है। यहां पर 60, एक मिनट थोड़ी सी मिस्टेक, यहां पे हम 250, ठीक है। यहां पर 0, ठीक है। यहां पर 60, ठीक है। और यहां पर 102, यानी हर किसी के अपने हिसाब से, ठीक है, जो भी है। फिर जो टेलीफोन का अपना होता है उसके हिसाब से चार्जेस लगते हैं, ठीक है। अब क्या करना है, अब यहां पर हमने फार्मूला लगाना है। यहां पर हमारे पास फार्मूला थोड़ा सा बड़ा, तो हमने यहां पर बराबर की निशानी लगाई, SUM, सम द ब्रैकेट। अब सम किया तो यहां से चार्जेस नंबर 1, ये आपने इसको उठाया प्लस, और फिर चार्जेस को उठाया आपने, फिर इस वाले को, DSL वाले को उठा लिया,
करंट वाले को उठा लिया, फिर आपने यहाँ पर ये लिखा लाइन रेड चार्जेस, आपने इसको भी क्लिक करके आपने ब्रैकेट बंद कर दिया और इंटर। अब क्या करना है, आपने यहाँ पर क्लिक करके F2 किया, आपने F2 करने के बाद ये आखिरी वाले को आपने यहाँ पर डॉलर लाजमी लगा देना है। डॉलर लगाएंगे तो ताकि आपका जो ऊपर वाली रकम है वो नीचे नहीं होगी, जो जहां है वैसे की वैसी रहेगी। अगर डॉलर नहीं लगाएंगे तो वो क्या होगा कि ये देखें कि ये जो रकम है ना, ये जैसे ये यहाँ पर C6 लिखा हुआ, ये C6 की वजह C7 बन जाती, तो इसलिए थोड़ा सा आगे पीछे, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पे आ गए, अब यहाँ पर आए तो इक्वल टू ये रकम, ठीक है, मल्टीप्लाई हो सबके साथ 8 नंबर आपने ऊपर से, ठीक है, ये एक्सेल या हमने इसको क्लिक कर दिया और एंटर कर दिया। अब ये हमारे पास जवाब तो आ गया, मगर हम इसको हम क्या करेंगे, इसकी कॉपी करके मैं आपको दिखा दूं। देखें ये रकम देखो अलग हो गई, अलग हो गई ना, ठीक है। तो हमारे को इसलिए इधर यहां पर जो है हमने इसलिए लगाया था, यहां पे 4 नंबर का डॉलर लगाना लाजमी है। जब डॉलर लगा लेंगे तो आपको क्या होगा कि जो रकम आपकी जहां है वहीं की वहीं रहेगी। देखें ये, देखे ये डबल क्लिक किया या F2 कर लो, देखे वो जहीं की वहीं रकम है, ठीक है। जैसे 20% पे भी 20% पे ही दिखा रहा है, ठीक है। अब टोटल करना है, ठीक है, यहां से हमने इसकी कॉपी कर ली। अब यहां पे टोटल बिल, ठीक है, टोटल बिल है तो इक्वल टू हमने इस रकम को प्लस कर दिया, ठीक है, शिफ्ट के साथ बराबर है, जहां कीबोर्ड के साइड में नंबर लिखे हो वाले आप प्रेस कर सकते हैं। ये आपने इसको क्लिक किया, आपने इसको एंटर करके ये आपके पास रिजल्ट आ गया, ठीक है। अब इसकी मैंने कॉपी कर ली, ठीक है, कॉपी कर ली। अब क्या है, अब यहां आ गए, अब एरिया किसी का एरिया रजिस्टर होता है, यानी एरिया के चार्जेस होते हैं, एरिया के अपने हिसाब से पैसे होते हैं, तो वो अगर बहुतों के होते हैं बहुतों के नहीं होते तो 12, उसके हिसाब से यहाँ पे हमने 0 लगा देते हैं, यहाँ पे भी 0, ठीक है। इससे बाद यहाँ पर हम 20 लिख देते हैं, 200 लिख देते हैं, ठीक है, फिर 0 लिख देते हैं, फिर 300 लिख देते हैं यहाँ पे, ठीक है, फिर यहाँ पर 80 लिख देते हैं, फिर यहाँ पर 120 लिख देते हैं, ठीक है, फिर यहाँ पर 0, यहाँ पे भी जो ये थोड़ा सा मेरा यहाँ से गलत हो गया, हम इसको क्लिक करते हैं दोबारा से, यहां से हम काम करते हैं। यहाँ पे हमने 0 लगाया, फिर यहाँ पे 300 निकालने, वो डबल इंटर हो गया ना, तो रकम आगे पीछे हो जाएंगी, तो यहाँ पे आपने 120 लिख दिया, ठीक है, यहाँ 0 निकला, यहाँ पे भी 0 निकला, यहाँ पर हमने 260 लिख दिया, ठीक है। अब इसका हमने आंसर निकालना है, बराबर की निशानी बहुत आसान है, ये वाले फॉर्मूले यहाँ पे आया, आपने प्लस की निशानी लगाई, फिर आपने एरिया को क्लिक किया, आपने इसको यहां से एंटर कर दिया। अब इसकी भी आप कॉपी कर लें, ठीक है, ये हमने इसकी कॉपी कर ली। अब आप इधर आ जाएं, अब बिल पेड यानी इस तारीख से आपने बिल पेड कर देना है, ठीक है। अब आपने यहां पर तारीख सेव करनी है, जो भी आपने तारीख लगानी है, जैसे 12/2/2024, 24/2011, ठीक है। दूसरा हमने यहाँ पर लिख दिया 12/23, ठीक है, 2011, ठीक है। फिर यहाँ पे लिख देते हम, यहाँ पे लिख दिया 12/21/2011, ठीक है। फिर यहाँ पर 27 लिख देते हैं, 12/27/2011, ठीक है। फिर यहाँ पे लिख देते हैं 2/1/2011,
बारह, सॉरी, ठीक है। यानी जो भी आपने तारीखें यहाँ पे अडॉप्ट करनी है या जो भी आपने तारीखें लिखनी है बार, यानी यहाँ पर आपने 12 लिख दिए, यानी किसी के आगे पीछे थोड़ा सा है तो कोई वो नहीं, आप जो भी लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। तारीख आपने यहाँ पे 12/20/, ठीक है, 2011 कर दिया हमने, ठीक है, वो आपकी मर्जी है, जो भी आप लिखना चाहें वो आप लिख सकते हैं तारीखें अपने हिसाब से, ठीक है। तो अपने हिसाब से जो भी बनाना चाहें वो आप बना सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आपने 3 जो भी आपने यहाँ पर लिख दिया 12/23/2011, ठीक है, और यहाँ पर हमने लिख दिया भाई 3/1/2011, 12 कर दो, ठीक है, 12 कर दिया हमने। और यह आखिरी हम देते हैं 12/1/2011, 15 सॉरी, जो कोई मसला नहीं, हम 15 कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब ये हमने तारीखें डाल दी। अब यहाँ पे हम फार्मूला लगाते हैं, बराबर की निशानी लगाते हैं, बराबर की निशानी लगाने के बाद हमने आई एफ, ठीक है, आई एफ लिखा हमने, आई एफ लिखने के बाद ब्रैकेट लगाया, सॉरी, हमने इक्वल टू आई एफ ये शिफ्ट के साथ ब्रैकेट लगाया हमने। अब ब्रैकेट लगाने के बाद हमने, ठीक है, इसको हमने क्लिक किया, ठीक है, एक यहां पे आए, हम बराबर की निशानी लगाई, आई एफ निकाल, शिफ्ट के साथ 9 नंबर ब्रैकेट, हमने बिल पेड को आपने क्लिक किया, ग्रेटर देन लगाया शिफ्ट के साथ, ठीक है, ग्रेटर देन लगाया, ग्रेटर देन लगाने के बाद आपने, यानी ड्यू डेट जो आपने ऊपर जो लिखी थी ना उसको आप क्लिक करेंगे, ये आपने ड्यू डेट को क्लिक किया, ठीक है, ड्यू डेट को क्लिक करके साथ ही आपने, ठीक है, ये ड्यू डेट आ गई है ना, ठीक है, आपने ड्यू डेट को क्लिक कर दिया आपने, ठीक है, ड्यू डेट को क्लिक करने के बाद आपने कॉमा लगाया, ठीक है, नहीं, ड्यू डेट कॉमा लगाया, कॉमा लगाने के बाद आपने इसको टोटल बिल को आपने क्लिक कर देना है, ठीक है, टोटल बिल को क्लिक करने के बाद आपने शिफ्ट के साथ 8 नंबर को दबाया, मल्टीप्लाई ऑफ 5% से, ठीक है, 5 निकले, फिर शिफ्ट के साथ 5 नंबर ब्रेस कर दें, प्लस, यानी टोटल अमाउंट, टोटल बिल, यानी सही है, फिर कॉमा लगाया, फिर आपने फिर दोबारा टोटल बिल, अगर ये 2 मरतबा हम नहीं क्लिक करेंगे तो फिर क्या होगा वो अब आपको दिखाते हैं आगे, मगर ब्रैकेट बंद करके एंटर, सही है। अब हम इसकी कॉपी कर लेते हैं, मगर कॉपी करने से पहले हमने F2 किया, ये यहां पर हमने डॉलर लगाना लाजमी है, यानी सी पोर पर, यानी डॉलर लगाना लाजमी है, अगर डॉलर नहीं लगाएंगे तो रकम आगे पीछे हो जाएगी, वो मैंने आपको बता चुका हूं पहले ही, ठीक है, फार्मूले में रकम आगे पीछे हो जाएगी, तो आपने इसको यहां से थोड़ा सा कॉपी किया, ठीक है, आपने इसकी कॉपी कर सकते हैं आप। अच्छा, अब मैंने आपको बोला था केवल देखें, ठीक है, अगर मैं यहां पर ये जो 2 मरतबा यानी O10 O10 लिखा हुआ, अगर मैं ये हटा देता हूं, एक हटा दिया मैंने, एंटर किया, देखो फाल्स हो गया, अब मैं इसकी कॉपी कर लेता हूं, तो इससे फाल्स क्या है, ये क्यों आ रहा है फाल्स, देखें जो जैसी की जैसी रकमें हैं वैसी की वैसी रकमें, इधर अभी देखो यहाँ पे 31 लिखा हुआ, यहाँ पे 33 हो गया, चूंकि यहाँ पर 27 हो गया है, वहां पे क्या तारीख लिखेंगे, वहां पे आप देखें तारीख क्या लिखेंगे, यहां से मैं तारीख आपको दिखाता हूं, तारीख क्या लिखेंगे, यहाँ पे 12/25/2011, ठीक है, और यहां पर क्या लिखेंगे, जिनको तक तारीखें आगे पीछे हो रही है, यहाँ पे 12/27/2011 लिखा हुआ, ठीक है,
इसलिए ये दिख रही है। बाकी जो है जैसे जो मिलती बिल्कुल सेम टू सेम है ना, वो नहीं दिखेगा। अगर मैं इसको यहां पर F2 करता हूं और मैं यहां पर दोबारा से कॉमा लगाता हूं, कॉमा लगाने के बाद यहां पे फिर दोबारा एक और मैं टोटल बिल को क्लिक करके और एंटर कर देता हूं। अब देखें, यानी जो रकम सेम टू सेम है, जो मेरे को टोटल बिल के अंदर रकम नजर आ रही है, वही की वही रकम मेरे को दूसरी जगह भी, यानी वर्ल्ड पेड के अंदर, सॉरी पेड बिल ड्यू डेट के अंदर दिख रही है। ठीक है, नेक्स्ट टाइम अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज़।